हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज पड़ रही है स्नो, बहुत ही ज़्यादा स्नो स्टॉर्म आया हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ। और हमने करनी है स्नो क्लीन। ये देखो बाहर पीछे माहौल, देखो कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। जब स्नो गिरती है ना तब माहौल तो इतना ज़्यादा बढ़िया लगता है ना। बाहर आके एकदम सब भाई साहब पूरा कनाडा बर्फ़ की चादर में ढक जाता है एक तरह से। बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। हमने करनी है स्नो क्लीन। फटाफट ड्राइवे के आगे से मैं आपको दिखाता हूँ अभी। और स्नो, बहुत तगड़ा स्नो स्टॉर्म वार्निंग हुई है। कल परसों से प्लस में चल रहा है टेम्परेचर, लेकिन आज एकदम से स्नो पड़नी स्टार्ट होगी। कनाडा में ना यही दिक्कत है सबसे ज़्यादा कि वेदर का पता नहीं लगता है यहाँ पे, कि कभी भी स्नो कभी भी प्लस में टेम्परेचर। बस चलो फटाफट स्नो क्लीन करते हैं। पहले स्नो कर ले क्लीन, क्योंकि ठंड बड़ी ज़्यादा है। अब ज़्यादा देर बाहर खड़ा नहीं जाता। जो काम करने हैं पहले वो कर लो फटाफट से। बातें तो फिर आपसे करते रहेंगे, क्योंकि टेम्परेचर है कम से कम -15 के अराउंड होगा। तो ठंड में इतनी देर खड़ा नहीं जाता। स्नो क्लीन करते टाइम भी हाथ पूरे फ्रीज हो जाते हैं। मैंने ग्लव्स डाले हुए हैं लेकिन फिर भी हाथ फ्रीज हो जाते हैं। लो जी, कैमरा गिर गया। शॉट लेने के लिए पूछो मत क्या क्या करना पड़ता है। एक हाथ पहले कैमरा टिकाओ किधर से सही आ रहा है। देखो आप सबको व्यूज दिखाने के लिए मतलब कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। उसके बाद एडिटिंग में तो जो टाइम जाता ही है वो जाता ही है, पर शॉट लेने में भी बहुत टाइम जाता है। डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स पे कैमरा रख के, ताकि बढ़िया से शॉट मिल सके। पता नहीं अब आपको कैसा लगे, कमेंट करके बताना ज़रूर कि वीडियो कैसे लग रही है। स्नो हमने कर दी सारी क्लीन। और अगर ये नहीं करेंगे ना तो ये जम जाएगी, और अगर ये जम गई और फिर ये बर्फ़ निकालनी मुश्किल हो जाएगी, और गाड़ियाँ पैर सारे स्लिप करेंगे इसके ऊपर। इसलिए जैसी स्नो पड़ती है ना, ये बहुत ही सॉफ्ट होती है कॉटन की तरह। तो इसलिए इसको जैसी स्नो पड़ती है आपको क्लीन करना अपने ड्राइवे। और एक बात, अगर आपके घर के बाहर कोई गिर गया दूसरा बंदा, आपने स्नो क्लीन नहीं करी, तो क्या होगा, वो आपको सू कर सकता है। ठीक है, तो इसलिए स्नो क्लीन करनी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखो कितना साफ़ हो गया ड्राइवे पूरा। ये देखो पूरा अपने ड्राइवे साफ़ कर दिया। ठीक है, अभी भी स्नो पड़ रही है बाहर, पर सुबह एक बार दोबारा फिर से क्लीन कर देंगे। अभी मैं घर था तो मैंने कहा मैं साफ़ कर देता हूँ। ठीक, तो ये ना यहाँ पे सबने क्लीन करना होता है। ये नहीं कि सिर्फ मर्जी से क्लीन करोगे, नहीं, सबने क्लीन करना होता है यहाँ पे ड्राइवे। तो स्नो यहाँ पे जितनी अच्छी लगती है ना, लेकिन उसके साथ साथ काम बहुत ज़्यादा हो जाता है स्नो में, कि आपको क्लीनिंग करनी है डेली। अगर रोज़ स्नो पड़ेगी तो आपको रोज़ सुबह उठ के पहले ड्राइवे क्लीन करना है, गाड़ी क्लीन करनी है और फिर जाना है। उस दिन मैं कज़न की मूविंग करवाने गया था, उसने एक्चुअली बेसमेंट चेंज करी थी, तो उसके बेसमेंट के पास स्नो देखो कितनी ज़्यादा थी। कल थोड़ा सा रास्ता बनाया और फिर जाके सामान रखा हमने। स्नो के ढेर लगे पड़े हैं। वो अंकल देखो स्नो मशीन के साथ लगे हुए हैं। मेरे को बड़ी मस्त लगती है ना, इसमें बड़ा मज़ा आता है। मैंने यूज़ चला के देखी, मामू कह रहे हमारे पास पहले थी लेकिन अब हमने यूज़ नहीं करते, सही नहीं है कहते। स्नो में इतनी ज़्यादा गाड़ी स्लिप हो रही थी ना, ये जो खड़ी है होंडा अकॉर्ड, बहुत ज़्यादा। ढेर देखो कैसे बेड बना हुआ है पूरा स्नो का। अभी दिन में मैंने स्नो क्लीन करी है, और ये अब देखो घर के बाहर
रात तक। अभी मैं काम पे जाने लगा ना, नाइट की शिफ्ट होती है आपको पता ही है मेरी। अब स्नो देखो कितनी ज़्यादा पड़ चुकी है। अभी मामी क्लीन कर रहे थे क्योंकि मैं तो रेडी होके काम पे जा रहा था। गाड़ियों की ये देखो खेल रहा है स्नो के। ये इसने कुछ नहीं करना, इसने सिर्फ स्नो में खेलने आना बाहर। इसको मौका चाहिए कि स्नो हो, स्नो पड़े और मैं खेलूं स्नो में। इनको ठंडी नहीं लगती, पता नहीं क्या चक्कर है। और हमारी तो हालत ख़राब हो जाती है भाई 15-20 मिनट में बस ना। माइनस टेम्परेचर की वजह से हाथ फ्रीज पूरा होना स्टार्ट हो जाता है। ये तो कैसे फन कर रहा है स्नो के साथ। और मैंने मुश्किल से एक आधी बार उठाई होगी बस, ऐसे गोले से बना के जो फेंकते हैं ना, मैंने एक आधी बार उठाई होगी। और ये लड़का इतनी ज़्यादा स्नो में खेलता है ना। ये देखना लेट जाएगा ये तो स्नो में पूरा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। बस एक जैकेट डाली है, स्नो शूज और ग्लव्स बस। और अभी भी स्नो पड़ रही है ऊपर से, ऐसा नहीं है कि स्नो पड़ नहीं रही। आपको शायद कैमरे में नहीं दिख रही लेकिन स्नो पड़ रही है। गाड़ियाँ साइड पे लगा रहा था, मैं कहा पहले स्नो ड्राइवर से क्लीन करवा दे फटाफट मामी के साथ। देखो सड़क पूरी भरी पड़ी है और गाड़ियाँ फंस जाती है ऐसी स्नो में, निकलती नहीं है। ये कितनी ज़्यादा स्नो भी पड़ी है भाई साहब। और स्नो हटाते हटाते ना बस हो जाती है बंदे की, सांस चढ़ जाती है। क्योंकि एक तो वैसे ही इतनी ज़्यादा ठंड होती है। बहुत ज़्यादा स्नो बह रही है। हिंदी देखो, बहुत ज़्यादा स्नो पै रही है। ये देखो कैसे लेटा हुआ स्नो में। मामी कह रहे हैं लेट जा जैसे लेटा हुआ था, पहले लेटा हुआ था ये। लेट जा सिर हाथ रख लो उधर ऐदा करके रख दो ना। ये देखो स्नो में ये मजे करता पूरा 1 घंटा 2 घंटे ये खेलते रहते हैं स्नो में। हाउ यू फीलिंग नाउ? 2-2 घंटे भी 2-2 घंटे भी भाई खेलते रहते हैं, इनको ठंड नहीं लगती। और मैं तो आधे घंटे में अंदर भाग आता हूँ, इतनी ज़्यादा ठंड होती है। ये स्नो मारेगा अभी मेरे। ओह माय गॉड, सीधा मुंह पे। चलो मैं जा रहा हूँ बस काम पे, ये लास्ट मारेगा, मैं निकल जाऊंगा। ये देखो रास्ते में स्नो कितनी ज़्यादा भाई साहब। मेरे घर से ना एक्चुअली बस स्टॉप तक मुझे 10 मिनट लगते हैं वॉकिंग डिस्टेंस। और जिस दिन स्नो इतनी ज़्यादा होती है ना उस दिन कम से कम भी 17 से 18 मिनट लग जाते हैं। क्योंकि पैर चलने में इतनी ज़्यादा दिक्कत होती है, पैर रखो अंदर चला जाता है, फिर एक एक करके धीरे धीरे आप चलोगे, चला भी नहीं जाता, स्नो इतनी ज़्यादा होती है। लो जी काम पे जाने की हो गई है तैयारी, बस स्टॉप पहुँच गया हूँ मैं बस लेने के लिए। और वेदर देख लो भाई मेरे पीछे आप, रोड देख लो पूरी कवर हुई पड़ी है स्नो के साथ। गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा स्लिप करती हैं ना इस टाइम पे, सबसे ज़्यादा मुश्किल है स्नो में ड्राइव करना। विंटर टायर्स डाले होने के बावजूद भी ना गाड़ी पूरी स्लिप करती है पूरी। जिनकी तो भाई फ्रंट व्हील या रेयर व्हील ड्राइव है ना, बस वो तो बहुत ज़्यादा स्लिप्स करती हैं। ऑल व्हील ड्राइव थोड़ी कामयाब है, वो तो सही चलती है मतलब स्नो में। आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये आप देख रहे हो जो सामने से व्हीकल आ रहे हैं ब्लू और येलो लाइट में, ये क्या कर रहे हैं, स्नो रिमूव कर रहे हैं सड़क से। गवर्नमेंट क्या करती है, जैसे ही सड़कों पे स्नो पड़ती है ना साथ ही भाई बस रिमूव करना स्टार्ट करती है। ये पहले वाली स्नो रिमूव कर रही है, सेकंड वाली स्नो रिमूव के साथ साथ नमक भी डाल रही है। आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये नमक डाल रही है, साथ से ऐसे नमक गिर रहा है। नमक यहाँ पे डालते हैं क्योंकि स्नो ना फिर पिघल के आती है फटाफट, जमती नहीं है। अगर और भी रात को जैसे स्नो पड़ेगी ना तो वो जमेगी नहीं रोड के ऊपर, ब्लैक आइस नहीं बनेगी, ठीक है। ये 3-4 ट्रक ना बिल्कुल साथ चलते हैं, 2 पीछे रह गए होंगे, जैसे एक और आगे भी नमक गिरा रहा है साथ के साथ, तो ये पूरी रोड क्लीन कर देते हैं। साइड्स तो वैसे ही रहती हैं, साइड्स तो नहीं क्लीन होती, लेकिन रोड्स पूरी क्लीन हो जाती है। चलो तो आपको मैंने कहा चलो व्लॉग बना के दिखा दे स्नो यहाँ पे कितनी ज़्यादा सुंदर लगती है और साथ साथ उसके बाद कितना ज़्यादा काम भी होता है स्नो का। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, छोटा सा व्लॉग बना होगा ये वाला।
पर मैंने कहा चलो एक ब्लॉग बना देते हैं फटाफट। स्नो मैं क्लीन करने आया ही था, तो हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर नमक डाल देंगे। और नमक यहाँ पे भी डालते हैं लोग ताकि ज़्यादा बर्फ़ ना जमे, ये जो भी जमी हुई थोड़ी आइस आई नीचे जो बैठी हुई है ये पूरी पिघल जाएगी सुबह तक। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, कोई और नई चीज़ आपको दिखाएंगे। चलो तब तक के लिए बाय।